हेलो गाइस, कैसा है आप सब यार। आशा करता है ठीक है। मैं भी ठीक हूँ यार। बट यहाँ पे हम लोग खेल रहे 2v स्क्वाड है। हम लोग दो है, सामने वाला टीम तीन है। तो लेट्स सी, आप लोग गेम प्ले एंजॉय करना। और मैं हूँ आरिया भाई, और आप लोग देख रहे हैं मेरे चैनल का नाम है डिम्पो गेमिंग। जो भी नहीं आया यार, लाइक और सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को क्लिक कर देना, क्योंकि यार जब मैं ऐसे गेम लेके आएंगे तो आप लोग के पास पहले जाने के लिए। सो आप लोग गेम प्ले फुल एंजॉय करना। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उसके लिए दिल से शुक्रिया यार। तो फुल एंजॉय करना गेम प्ले। यहाँ पे सामने वाला टीम अच्छा खेलता है, बहुत अच्छा प्लेयर है। तो आप लोग देखना यार कैसा है गेम प्ले है। तो लेट्स सी क्या सीन होता है। अभी भी डिजिटल यार, आज क्या हुआ, मैं बात करने का मूड में नहीं हूँ, तो आज मैं थोड़ा गाना लगा देता है, ठीक है। मतलब फुल एंजॉय करना गाना का साथ गेम प्ले भी। क्या कोई साथ निभाएगा गैरों का। यहाँ तो अपनों ने अपनों से मुंह फेर लिए हैं। दिल खोखले दिमाग प्लास्टिक के। अरे भाई, कोई मरता है तो मरने दो ना, हमें क्या लेना देना, अपनी लाइफ तो सेट है। या, या। अनोखा दस्तूर इस दुनिया में चलता है, घुटता है दम, हर पल जीना खलता है। दूर क्या जाना है घर घर की बात, एक भाई की तरक्की से दूजा भाई चलता है। ड्रग्स लेने वालों को ग्रुप में मिले तालियां, पैसे ना मिलने पे माँ बाप को देते गालियां। मेहनत करके जिसने पाई पाई जोड़ी, आज नशे खाती रूसी माँ की बेच डाली बालियां। दूसरों को ताने मानो सोच इनकी सीधी, पीली गंदी नजरें और कहते हैं दीदी। हम सारे मर गया इनका पूरा वैलेंटाइन, क्या जानी है किसी को लाजवान की शहीदी। खान मर गया इंसान, यहाँ कोई दलील होना कोई लाजवाब। मारा गया जिसने फसल यहाँ बोई, गरीबों का राम, इज्जत के सरेआम। फोन बच्चों के हाथों में, माँ बाप के हाथ जाम। छोटी सी उम्र में चश्म पूजे तेरी माँ, बैठी भूखी तेरे लिए लड़ी। आज तनखा बड़ी देखे उसकी ओर, आंखें करके बड़ी, बेटा नहीं तू काली तेरी रूह। बाप मरा ताली देता उसे गाली, सोच तेरी जाली जैसे गंदी नाली। सभी यहाँ की नींद सो रहे हैं, प्यार को मार के जिस्मों में खो रहे हैं। क्या घंटा उम्मीद रखूं देश से अपने, जहां 3 साल की बच्चियों के रेप हो रहे हैं। तो ये बात मेरे बचपन की, दिमाग तो भगवान की दया से शुरू से ही नहीं है। ऊपर से मुझे ऐसा लगता है कि मुझे पागलपन की कॉज नहीं मिलना चाहिए। नहीं, रैप सुनने के बाद शायद आपको लगे। कहता मम्मी स्कूल नहीं जाना, मार पड़ती थी खा जाता दूसरों का खाना। गली में भी पंगे लेता पंडित के लड़के से, रोज उसकी माँ को अपनी माँ से लड़वाना। बहू बहू करता अच्छे लगते थे कुत्ते, टोपियां चुराने कुत्ते। सीमेंट फोड़ने वाले अंकल ने दिया अचानक गटर में फैन को रुलाता। मैं ना कभी रोया, पिकाचू को फलश में मैंने खोया। दोस्त की लड़ाई में बना मैं जॉन सीना, 6 लोगों ने कपड़ों की तरह था मुझे धोया। तड़के पड़के लड़के मर के ताने खाए, करके भर के सड़के खाली भेजे की बस चार। माँ कसम बटर पनीर इतना सही लगे जैसे टॉम एंड जेरी में जेरी को प्यारा चीज। माने जैसे तरकारी, गाल मेरे नशेड़ियों से यारी। पप्पू बेटी देती रोज मुझे चुमियां, चिकना था अफसोस अब उग गई दाढ़ी। एक बार सीवरेज में पाँव मेरा वहाँ था, अजंड प्रचंड दुर्गंध को मैंने सहा था। बाहर निकला काला होके जैसे कोयला, पीला हलवा सर से मेरे टपक रहा था। पागलों का पागल पागल मेरे चले, के खाता केले। मैं पागलों का पागल पागल मेरे चले, आज भी दूध में डूबा के खाता केले। पूरे मोहल्ले में मुझे लेके था स्ट्रेस, लाइक नेक्स्ट लेवल मैं पूरा इन द मेस। धोबी अंकल ने मेरे पापा के बारे बोला, मैंने बम पे लगा दी उनके गर्मा गर्म प्रेस। आई ऐसी आवाजें, मजाल कोई पापा को मेरे गालियां सुना जे। नींद में चलने का डिसीज मुझे हो रहा था, गुम हुआ एक रात माँ का चैन खो रहा था। बाहर निकल के जब ढूंढा माँ ने मुझे, हग करके गली के कुत्तों के साथ सो रहा था। पहली बार जब लड़की ने छुआ, प्रेशर हुआ। सोते सोते निकल रही थी, उठ के देखा तो अंदर घुस गया हुआ। First blood, double kill. काट रहा जोर से, छोड़ दे भाई मांगू के किताबें पागल खाना, स्कूल लगती थी जेल। चौथी में हो गया 4 बार फेल, सर पे लगाती जो दादी जुओं के लिए, रूह अफ़ज़ा समझ के मैं वो पी गया तेल।
दूध में डुबा के खाता केले Triple kill. मेरे चेले आज भी दूध में डुबा के खाता केले हाँ मैं पागल होगा पागल पागल मेरे चेले आज भी दूध में डुबा के खाता केले आजा मेरे नेड़े केड़ी गल्लों संगी जावे नंबर First blood. बस हस हस लंगी जावे बेबी मुटायरा गहरा ना समझ तू मैनू हाँ कर चन ते मैल बना दो तेनू जिदे विच रखूं बना के तेनू रानी फिट हो जू राजे रानी दी नवीं कहानी आजा मेरे नेड़े केड़ी गल्लों संगी जावे ना तेरे मैनू बस हस हस लंगी जावे दिनों से कोई रात पे खड़ा हूँ कॉलेज भी जाता अपने बाप से लड़ा हूँ का पानी बंद जिंदगी हुई झंड ऊपर से हीरोइनों जैसे तेरे पखंड तू क्रिमिनल हसीना रिकॉर्ड तेरा स्कैरी गाने गाऊं तेरी याद में बना मैं बप्पी लहरी मैंगो से जूसी पिंक लिप्स है तेरे खा जाऊं तेरी रेड चीक्स जैसे चेरी मुझे समझ नहीं आता किस बात का गुरूर है बाप ओबामा या तू करीना कपूर है मिलने को कहा बिजी रहती है डेट्स मानो माइक्रोसॉफ्ट तेरा और तू बिल गेट्स आजा मेरे नेड़े नेड़े केड़ी गल्लों संगी जावे नंबर ना देवे मैनू बस हस हस लंगी जावे तेरी तेरा गहरा ना समझ तू मैनू हाँ कर चन ते मैल बना दूं तेनू जिदे विच रखूं बना के तेनू फिट हो जू राजे रानी दी नवीं कहानी आजा मेरे नेड़े केड़ी गल्लों संगी जावे नंबर ना देवे मैनू बस हस हस लंगी जावे मेरी स्किन करे ग्लो मेरा नाम करे शाइन अब कितनियां बोले यार इस माइन दारू के ब्रांड से बेबी मैं ना पटूंगा दूध का शौकीन ना ही पीता मैं वाइन मारे वाला रैप स्टार हूँ कल पास ना आऊंगा काजल बहेगा आंखों से ऐसे रुलाऊंगा चल के आया तो आज कदर कर मेरी कल के खिलाऊंगा आज ना हो गया मैं तेरे प्यार में अखबार में फिर हेलो हेलो करती रहेंगी सारा दिन फोन करके रस्सी रख देना तेरे यार में ओ दो मारी जब यार First blood. लगे तेरे करे मेरी करके लड़ाई होगी बाबू ऐसे मुंडे नाल विआह मैं करना फिर बेबी मुंडा तेरे हथ नहीं होना देखी मेरे गाने तू टीवी आते उत्ते रोएंगी तू दूजे पासे यार बुल्ले लुटे ऐसे करके कहना आजा मेरे नेड़े नेड़े नंबर ना देवे मैनू बस हस हस लंगी जावे ओ आजा अक्सर मुझे मेरी शायरी के लिए जाना जाता है पर इस बार शायर नहीं First blood. थे मेरे सहारे सारे जिल्लत के कई पल जब मैंने शासन है सिंहासन है तेरे फोन में मेरा भाषण बेटा मेरे नाम का ही राशन है पंगा ना लेना हाल होगा बच्चे बदतर आग मेरे अंदर तू किस तार है पत्थर महान से महान सितारों से जान पहचान जो कभी न रहेगा बेकार ऐसा हूँ मकान तू समझ ना पाएगा मुझको बोलूं क्या तुझको तेरी सोच से कई गुना बड़ा मेरे घर का से ना फिर निकल जाएगा जुलूस मैं टॉप जैसे हॉलीवुड में टॉप क्रूज हंसी आती है मुकाबला करेंगे बच्चे बड़े होके पापा से लड़ेंगे सोच तेरी चीर देंगे लिरिक्स मेरे आरी मुझसे भिड़ने वालों की पेटी कितने भी हारी चीख के गाने से मुझसे बेहतर ना होगा तेरे धीरे रैप के आगे मेरी 4 लाइनें भारी तेजी क्यों रैप में इतनी तेजी यहाँ नकली बोहीमिया नकली रफ्तार गरीबों ने देख सको करना है लेजी रैपर ऐसे रैपर वैसे हर दूसरे रैपर ने डिस कल्चर की कबर खोद रखी है खुद को बताते सभी सबसे ऊपर जैसे ही छोटी बच्ची इन्होंने गोद ले रखी है तुम हो जाली बेटा रैप को गाली बेटा तुम हो जाली बेटा First blood. रैप को गाली बेटा तुम हो
हो जाली बेटा फेक नकली सोची सोच में सोचने सोच को सोच में डाल दिया अब सोच में बैठा मैं सोचूं अकेला ये सोचने के हाल किया फ्लो मेरा तेज चलती है ट्रेन मैं रैप की हूँ फैक्ट्री में लिरिकली इनसेन जैसे शाहरुख खान दुनिया में होंगे लेजेंड मैं लेजेंड से महान शाहरुख इनसेन मेरा ब्रेन बातें ड्रग्स से लेन सब्स्टिट्यूट तू मैं मेन तुझे तोड़ूं मैं वो क्रेन बुगी मैन तू मैं गेम तू रिक्शा में प्लेन बिलबोर्ड पे दिखेंगे बेबी मेरे नाम के लोगो रंग लाई है मैंने दिल की ना आयाशी भोगो सुना रैपर्स करके मुकाबला बेटा ग्रीन साले लगाने चले मेरी स्कीम तरस रब से दुआ खुशियां जैन तुम पे अब बरस तुम बनने चले डॉक्टर्स रैप के यहाँ रखना तुम्हें कोई नरस जुबान एक 47 मैंने फैला दिया है आतंक हूँ सभी जोल में रैप वाली खाई मेरी घातक डिस्कल जैसे गाता मुद्दत से ही तोड़ दिया है मुझे मत सिखाओ क्या होता है हिप हॉप ये सब लिखना 3 साल पहले ही छोड़ दिया है डरता नहीं माँ कसम मैं नहीं या तू नहीं शब्दों से उड़ा दूंगा क्या लगा जड़ से मार के मुझे फेंक दोगे रैप तू टूटी हुई चप्पल दूर रहो जल जाओगे फ्लो मेरा हीटर अब तक कांप रहे जिन्होंने लिए पंगे बुखार मेरे नाम का मुंह में है First blood. जो शायर जब भी आऊं माइक पे मुंह से निकले फायर साइंटिस्ट रहे तेरे पास एलियन ब्रेन सूट लिया हिप हॉप में रैप का वैम्पायर तुम्हारी तरह बोलना नहीं आता चुप्पी का रुको जरा सबर करो बोलना नहीं आता जिसको दिन रात एक ही फिक्र है कि मेरा बेटा कैसा होगा किस हाल में होगा उसको तू रुला रहा है और 2 वक्त मांगे माँ ने पास बैठने को तो सॉरी माँ मुझे तेरा प्यार बुला रहा है आंखें उसकी आंखें कर दुखी बेबी को तू पूछे तेरी माँ कैसी भूखी तेरे लिए लड़ी आज तनख्वाह बड़ी देखे उसकी ओर आंखें करके बड़ी बेटा नहीं तू काली तेरी रूह बाप मरा ताली देता उससे गाली मर गया तू सोच तेरी जाली जैसे गंदी नाली सभी यहाँ हवस की नींद सो रहे प्यार को मार के जिस्मों में खो रहे क्या उम्मीद रखूं देश से अपने जहाँ 3 साल की बच्चियों के रेप हो रहे हैं तो ये बात मेरे बचपन की दिमाग तो भगवान की दया से शुरू से ही है ऊपर से मुझे ऐसा लगता है कि मुझे पागलपंती का ऑस्कर मिलना चाहिए रैप सुनने के बाद शायद First blood. छोटा Double kill. स्कूल नहीं जाना मार पड़ती थी खा जाता दूसरों का खाना गली में भी पंगे लेता पंडित के लड़के से रोज उसकी माँ को अपनी माँ से लड़वाना गौ करता अच्छे लगते थे कुत्ते टॉफियां चुराने के इल्जाम मेरे उत्ते सीमट घोलने वाले अंकल ने दिया चाटा क्योंकि गटर में फेंक दिए थे मैंने उनके जूते को रुलाता पर मैं ना कभी रोया पिकाचू को फलश में मैंने खोया दोस्त की लड़ाई में बना मैं जॉन सीना फिर 6 लोगों ने कपड़ों की तरह था मुझे धोया तड़के पड़के लड़के मर के ताने खाए करके बढ़ के सड़के खाली भेजे की बस चाहिए पीस माँ कसम मटर पनीर इतना सही लगे जैसे टॉम एंड जेरी में जेरी को प्यारा चीज गाल मेरे पिछले नशेड़ियों से यारी पप्पू की बेटी देती रोज मुझे चुम्मियां चिकना था अफसोस अब उग गई दाढ़ी एक बार सीवरेज में पाँव मेरा था अचंड प्रचंड दुर्गंध को मैंने सहा था बाहर निकला काला होके जैसे कोयला पीला हलवा सर से मेरे टपक रहा था आज भी दूध में डूबा के खाता केले पागल मेरे चले आज भी दूध में डूबा के खाता खेले पूरे मोहल्ले में मुझे लेके था स्ट्रेस लाइक नेक्स्ट लेवल मैं पूरा इन मेस धोबी अंकल ने मेरे पापा के बारे बोला मैंने बम पे लगा दी उनके गर्मा गर्म प्रेस आई ऐसी आवाजें मजाल कोई पापा को मेरे गालियां सुना जे नींद में चलने का किसी हो रहा था गुम हुआ एक रात माँ का चैन खो रहा था माँ ने मुझे हग करके गली के कुत्तों के साथ सो रहा था करंट लगा पहली बार जब लड़की ने छुआ प्रेशर प्यार का दिल में फूट गया कुआ सोते सोते निककर में जंग चल रही थी देखा तो
तो अंदर घुस गया चूहा आई देख के ये निकली चिक काट रहा जोर से छोड़ दे भाई मांगू तापे पागल खाना स्कूल लगती थी जेल चौथी में हो गया 4 बार फेल सर पे लगाती जो दादी चूहों के लिए रूह अफ़ज़ा समझ के मैं वो पी गया तेल मैं पागलों का पागल पागल मेरे चेले आज भी दूध में डुबा के खाता केले मैं पागलों का पागल पागल मेरे चेले आज भी दूध में डुबा के खाता केले पागलों का पागल पागल मेरे चेले First डुबा के blood. खाता केले आजा मेरे नेड़े नेड़े केड़ी गल्लों संगी जावे नंबर ना देवे मैनू हस हस लंगी जावे बेबी मुट्टा तेरा तेरा ना समझ आजा रे चल तू मैं बना दूं मैं विच रखूं बना के आज रानी दी नवीं कहानी आजा मेरे नेड़े नेड़े केड़ी गल्लों संगी जावे नंबर ना देवे मैनू तूने 5 दिनों से तेरी Double kill. नी जाता अपना